अरे भाई लोग, क्या हाल चाल। आज अपने पास है दो लेजेंड, डीजल वर्सेस इलेक्ट्रिक। वेप 9 वर्सेस WDM-3D बवाल होने वाला है। पहले देखो अपना WDM-3D। ये इंजन नहीं, आग है। इसकी गड़गड़ाहट सुनो। 3300 हॉर्स पावर का रॉ पावर, धुआं, शोर, ओजी वाली फीलिंग। और ये देखो नया प्लेयर WAP9, सीधा 9000 हॉर्स पावर, रॉकेट है भाई। स्पीड टॉप क्लास, इसके आगे सब फेल। इलेक्ट्रिक बीस्ट। देखो 3D है फील, लेकिन WAP9 है फ्यूचर। पावर में कौन जीता? WAP9 क्लियर विनर। कमेंट में बताओ तुम्हारा फेवरेट कौन है।